ये कथा है उस समय की, जब भारत की धरती वीरों की जननी हुआ करती थी, जहां हर योद्धा अपने प्राणों से भी अधिक अपनी मातृभूमि को प्रेम करता था। लेकिन हर युग में कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो इस पवित्र भूमि को अपनी लालच भरी नजरों से देखते हैं। ऐसा ही एक आक्रमणकारी था मोहम्मद गौरी, जिसकी महत्वाकांक्षा सीमाओं को नहीं जानती थी, जिसकी तलवार सिर्फ जीत चाहती थी। परंतु उसे यह नहीं पता था कि इस धरती की रक्षा के लिए एक शेर खड़ा है, महाराज पृथ्वीराज चौहान। वो राजा जिसकी वीरता दुश्मनों के दिलों में डर बनकर बसती थी, वो योद्धा जिसकी तलवार कभी पीछे नहीं हटती थी। सन 1191, स्थान तराइन। दो शक्तियां एक ही रणभूमि पर टकराने वाली थी। एक ओर राजपूतों की विशाल सेना, हाथियों की गर्जना और आंखों में जलता हुआ स्वाभिमान, और दूसरी ओर गौरी की सेना, रणनीति और घमंड से भरी हुई। हवा भी जैसे रुक गई थी, समय जैसे ठहर गया था, और फिर युद्ध का शंखनाद हुआ। धरती कांप उठी, हाथी गरज उठे, तलवारें बिजली की तरह चमक उठी। पूरा आकाश तीरों से भर गया। पृथ्वीराज चौहान स्वयं रणभूमि में उतरे। उनकी हर चाल एक प्रहार थी, उनकी हर गर्जना दुश्मनों के लिए मृत्यु का संकेत थी। राजपूतों ने ऐसा प्रचंड आक्रमण किया कि दुश्मन की सेना कांप उठी। और फिर वो क्षण आया जब इतिहास अपना रुख बदलने वाला था। मोहम्मद गौरी घायल हो चुका था, उसकी सेना टूट चुकी थी, उसका घमंड चूर चूर हो चुका था। विजय महाराज पृथ्वीराज चौहान की हुई। रणभूमि जयकारों से गूंज उठी। धरती अपने वीरों पर गर्व कर रही थी। यह सिर्फ एक युद्ध नहीं था, यह था स्वाभिमान की रक्षा, यह था मातृभूमि के सम्मान की जीत। लेकिन हर कहानी का अंत इतना सरल नहीं होता। गौरी हार कर भी खत्म नहीं हुआ था। वो फिर लौटेगा और अगली बार इतिहास कुछ और लिखेगा।